Good morning, students. So we are back with our next lecture, and in the last class we discussed about how Sahib, along with his family, they came from Bangladesh and they were living in a place called Simapuri. All right, and now here in Simapuri, they were living for around 30 years, and how they lived. They lived using tarpaulin, the tin roofs. There was no sewage. There were no there was no drainage, and there was no running water as well. Okay, these things were there. Along with that, we also studied that for Sahib and his family, which means all the rag pickers living there, for them, what was more important? Food was more important than identity, and survival in Simapuri meant what? Rag picking. तो वो लोग rag picking में indulge होते थे, वो लोग कचरा उठाते थे और जिंदगी जीते थे, क्योंकि कचरा garbage for them was what? Garbage for them was gold. It was precious for them. But there we also studied that for elders, it was need. It included all those needed things which they used to need in their daily lives. But for a child, it is even more. Just let us just see the last line of that paragraph. Look here, it is written. But for a child, it is even more. What does this mean? कि एक बड़े इंसान के लिए भले वो needed चीज mean कर सकता है. बट एक बच्चे के लिए वो बहुत कुछ और भी मीन कर सकता है. नाउ व्हाट आर दोज थिंग्स, लेट अस प्रोसीड इन द नेक्स्ट पैराग्राफ. प्लीज टर्न टू पेज नंबर 16. द रेक्स इज आल्सो हियर. आई समटाइम्स फाइंड अ रुपी. नाउ वी गेट दैट एग्जैक्ट सेम लाइन व्हिच इज देयर इन द स्टार्टिंग ऑफ दैट ऑफ द चैप्टर, द सब हेडिंग व्हिच वाज गिवन. आई समटाइम्स फाइंड अ रुपी इन द गार्बेज. दिस वाज द सब हेडिंग व्हिच वाज गिवन. नाउ ये क्योंकि इस चैप्टर में आया है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है. प्लीज अंडरलाइन दैट. साहेब बोल रहा है इवन अ 10 रुपी नोट. साहेब सेज हिज आईज लाइटनिंग अप. ही इज सेइंग एंड ही इज टॉकिंग टू हुम द ऑथर, एंड ही इज सेइंग कि हमको कभी कभी पैसा मिलता है गार्बेज में. समटाइम्स इवन अ 10 रुपी नोट मिल जाता है, कभी कभी सिर्फ 1 रुपये मिलता है. When you can find a silver coin in a heap of garbage. अब ये author किससे बात कर रही है? Readers से, हम लोग से बात कर रही है. When you can find a silver coin in a heap of garbage, you don't stop scrounging. Scrounging, I have already explained. Looking for, ready to receive it. तो तुम रुकते नहीं हो, तुम continue किए जाते हो, तुम खोजते रहते हो. You do not stop scrounging, for there is hope for finding more. It seems that for children, garbage, underline that, has a different meaning for what it means to their parents. For the children, underline that, एक बच्चा के लिए garbage क्या mean करता है, this is here. For the children, it is wrapped in wonder. For the elders, it is a means of survival. ये बहुत important है. यहाँ पर क्या बोल रही है हम लोग को author? That एक बड़े के लिए ये means of survival है, क्योंकि अभी हम लोग just last lecture में पढ़े थे that survival in Simapuri means rag picking, and survival in Simapuri means मतलब वो लोग कचरा उठाते ही थे ताकि वो लोग जिंदगी गुजार सके, उससे कुछ सामान मिल जाए. But एक बच्चे के लिए it is wrapped in wonder. WRAPPED it's there in the text. Wrap means ढका होना, जैसे gift wrap करते हो, है ना? तो तुम क्या गिफ्ट को ढकते हो कोई चीज में. सिमिलरली इट इज जस्ट लाइक कि गार्बेज कोई जो चीज यहां पर, इट इज रैप्ड इन वंडर, मतलब एक्साइटमेंट में, एक उत्सुकता में वो रैप किया हुआ है. उसको जितना खोलते जाओ उतना इंटरेस्टिंग सामान मिलते जाता है. ऑलराइट, दिस इज व्हाट द ऑथर इज ट्राइंग टू से दैट फॉर अ चाइल्ड रैप पिकिंग, और फॉर अ चाइल्ड गार्बेज क्या मीन करता है? इट मीन्स something which is wrapped in wonder, kuch bahut zyada extra mean karta than it means to the elders. All right, okay, the next paragraph. One winter morning I see Sahib standing by the fence gate of the neighborhood club watching two young men dressed in white playing tennis. I like the game, he hums, content to watch it standing behind the fence. I go inside when no one is around, he admits. The gatekeeper lets me use the swing. So, yahan par we can see, jise for example, jo bahut
जिसको बहुत ये ब्लेसिंग मिलता है कि वो पार्क जाके खेल सके या इंजॉय कर सके या झूला झूल सके, स्विंग एज इन झूला झूला झूल सके. वो सारे लोग को कभी इस बात का एहसास नहीं होता है कि व्हाट ऑल दीज मीन्स टू देम, जिनको कभी ये मौका नहीं मिला है. साहिब वॉज अ चाइल्ड ऑफ अ रैक पिकर, ही हिमसेल्फ वॉज अ रैक पिकर. वो कभी भी ये सारा चीज इंजॉय नहीं कर पाया है. सो वॉट इज ही डूइंग, ही इज जस्ट स्टैंडिंग एट द फेंस्ड गेट. फेंस्ड मतलब बार्स लगा हुआ है, एंड उस गेट के बाहर, नेबरहुड क्लब के गेट के बाहर खड़ा हुआ है. एंड ही सीइंग टू यंग मेन, टू यंग पीपल, दे आर प्लेइंग टेनिस देयर, एंड ही इज जस्ट टॉकिंग टू हिमसेल्फ एंड ही सेइंग कि हमको ये गेम पसंद आए, लाइक द गेम. जब कोई नहीं रहेगा तब हम अंदर जाएंगे, गेट कीपर जो है हमको बहुत कभी कभी झूला झूलने दे देते हैं. सो वॉट इज ही ट्राइंग टू से, दैट जो गेट कीपर है, ऑब्वियसली ही मस्ट बी नॉट रिच, वरना वो गेट कीपर का जॉब जनरली, जो लोग को नीड होता है पैसे का है, वो जनरली इस जॉब में आते हैं. तो ये गेट कीपर साहेब के साथ मतलब साहेब को समझ सकता है, एंड ही ऑल्सो अलाउ साहेब कि तुम जाके झूला झूल सकते हो. बट वॉट डू वी फाइंड हियर, दैट साहेब बींग अ रैक पिकर, ही इज हैविंग ऑल दिस क्यूरियोसिटी, उत्सुकता है उसके अंदर, उसको देख के लगता है कि काश हम भी उस जगह में हो पाते. But because he's just a rag picker, obviously he's not allowed in the club as well as any public place. Sahib too is wearing tennis shoes that look strange over his discolored shirts and shorts. Sahib bhi shoes pehna hai. Ab wo kahan se aaya hai? Because hum log pehle jab padhe the to nange paon sab koi ghum raha tha, lekin abhi Sahib ke paas joota hai. Ab wo kya joota hai, kaisa joota hai, let us read. Someone gave them to me, he says in the manner of explanation. The fact that they are discarded shoes of some rich boy who perhaps refused to wear them because of a hole in one of them does not bother him. For one who has walked barefoot, even shoes with a hole is a dream come true. But the game he is watching so intently is out of his reach. So what is he saying? The author saying? She's saying that. और साहेब बहुत खुशी खुशी इस बात को बोलता है कि ये जूता हमको मिला है, एंड ये जूता जरूर कोई रिच बॉय, जरूर कोई अमीर बच्चा डिस्कार्ड कर दिया होगा. डिस्कार्ड, DISCARD, यहाँ लिखा हुआ है, दे आर डिस्कार्डेड शूज. डिस्कार्ड मतलब फेंक देना. फॉर एग्जाम्पल, डिस्कार्ड द गार्बेज, मतलब उसको जाके फेंको. डिस्कार्ड दिस थिंग, मतलब उसको फेंको, हटा देना, फेंक देना. सो यहाँ पर ये साहेब बोल रहा है कि ये शूज भले किसी एक रिच बॉय का डिस्कार्डेड शूज है, ठीक है, जिसमें एक होल है. ऑथर इज सेइंग दिस, द फैक्ट दैट वेदर भले नो मैटर दिस शू इज अ डिस्कार्डेड प्रोडक्ट ऑफ अ रिच बॉय, एंड नो मैटर व्हाट दैट दिस शू आल्सो हैज अ होल, साहेब इसको बहुत खुशी से पहनता है. क्योंकि जो लड़का जो बच्चा के लिए साल भर हमेशा बेयरफुट होना पड़ता था, जो जिसको हमेशा नंगे पांव चलना पड़ता था, फॉर दैट पर्सन इवन अ शू विद अ होल, भले एक जूता में छेद क्यों नहीं हो, इसके लिए वो बहुत कुछ है. ओके, व्हाई बहुत कुछ है? ऑब्वियसली बिकॉज इट्स लाइक अ ड्रीम कम ट्रू फॉर हिम. बट द गेम ही इज वॉचिंग सो इंटेंटली, बट जो गेम देख रहा है वो अपने खिड़की से, वो फेंस के पास खड़े होके, दैट इज आउट ऑफ हिज रीच, वो उसके रीच के बाहर है, उसको वो खेलने नहीं मिल सकता है. जस्ट लाइक हम लोग देखते हैं कोई गरीब का बच्चा या आना चाहेगा या घर में घुसना चाहेगा, जनरली वी डू नॉट अलाउ दैट दोज पीपल. ठीक है, सिमिलरली साहेब के साथ भी सेम ट्रीटमेंट होगा. ओके, टिल हियर यू हैव अंडरस्टूड. अभी तक हम लोग जितना भी साहेब के बारे में पढ़े, व्हाट डिड वी अंडरस्टैंड? दैट साहेब वॉज चेयरफुल, साहेब वॉज एंजॉइंग एवरीथिंग, साहेब डिड नॉट माइंड नॉट हैविंग ऑल दोज थिंग्स जो रिच बॉयज के पास था, पर वो खुश था. साहेब वॉज एंजॉइंग हिज लाइफ. Next, look at the next paragraph. There's a comparison between the new Sahib as well as the old Sahib. New Sahib, जो अभी हम पढ़ने वाले हैं, और old Sahib, जो अभी तक हम पढ़ चुके हैं. Okay, just keep this in mind, and जैसे हम पढ़ाएंगे, just compare them both. This morning, Sahib is on his way to the milk booth. In his hand is a steel canister. I now work in a tea stall down the road, he says, pointing in the distance. I am paid 800 rupees and all my meals. Does he like the job? I ask. His face, I see, has lost the carefree look. The steel canister seems heavier than the plastic bag he would carry so lightly over his shoulder. Okay, so now let us just go through.
व्हाट इज ही ट्राइंग टू से, यहाँ पर ऑथर बोल रही है कि जो साहेब है, ऑल राइट, ये साहेब अब नेक्स्ट से दिखता है कि दूध के दुकान में जा रहा है और हाथ में स्टील का कैन लिया हुआ है, एंड अभी वो टी स्टॉल में काम करना शुरू किया जहां उसको 800 रुपीज मिल रहा है, एज वेल एज उसको सारा मील्स मिल रहा है, MEALS मतलब खाना मिल रहा है सारे टाइम का. नाउ ऑथर आस्क्ड, डज ही लाइक द जॉब, क्या तुमको जॉब पसंद है? व्हाट इज हिज रिप्लाई? द स्टील, सॉरी, आई एम पेड 800, सॉरी, आई आस्क हिज फेस, आई लॉस्ट द केयरफ्री लुक. तो यहाँ पर क्या लिखा है, जो साहेब पहले हम लोगों को दिख रहा था, वो साहेब के पास भले पैसा नहीं था, वो साहेब के पास भले आराम नहीं था, बट वो साहेब एक्साइटेड रहता था, वो साहेब केयरफ्री रहता था, वो साहेब इंजॉय करता था. बट यहां पर हम लोग क्या देख रहे हैं, जो न्यू साहेब है, ओके, जो अभी चाय के दुकान पे काम करना शुरू किया है, ही हैज नो केयरफ्री लुक, केयरफ्री बेपरवाह खुश होने वाला वो लुक नहीं है, ओके. एंड what is this saying here? The steel canister seems heavier. The steel canister, वो जो जिसपे दूध हुआ करता था, that seems heavier than the plastic bag he would carry so lightly over his shoulder. Now many of you again will go to that literal meaning and you'll say कि मैम स्टील है तो भारी रहेगा, उसमें दूध भरा हुआ है, प्लास्टिक है तो हल्का है. यहाँ पर लिटरल भारी और हल्का का बात नहीं हो रहा है, मेटाफोरिकल. मेटाफोरिकल क्यों? जो स्टील कैन था वो क्या सिंबलाइज कर रहा था? वो सिंबलाइज कर रहा था साहेब, न्यू साहेब को, मतलब वो साहेब जो अपना बचपना खो दिया, वो साहेब जो रैक पिकिंग छोड़ दिया, क्यों? क्योंकि उसको कमाना था, उसको अपने डेली लाइफ में कुछ करना था, एंड दैट्स वाई वो रैक पिकिंग छोड़ के वो स्टील टी स्टॉल में काम करने लगा. यहाँ पर यह भी लिखा है, द बैग वॉज हिज, द कैनिस्टर बिलोंग्स टू द मास्टर और द मैन हु ओन्स द टी शॉप. तो यहाँ पर क्यों और क्या रीजन है, जब वो जस्ट लाइक एज आई सेड राइट नाउ, जब वो अपने जब वो रैक पिकिंग करता था, वो अपने मर्जी का मालिक था. द बैग वॉज हिज, प्लास्टिक बैग में वो दो कचरा डाले या हजार कचरा डाले वो उसके ऊपर था, कोई उसको टोकता नहीं था. ऑल राइट, बट द कैनिस्टर बिलोंग्स टू द मैन हु ओन्स द टी शॉप. बट जो कैन है वो किसको बिलोंग कर रहा है? वो बिलोंग कर रहा है मास्टर को. तो अब फॉर एग्जाम्पल हम किसी के अंडर में कोई काम कर रहे हैं और हम अपने दम पे कुछ कर रहे हैं, जो हम अपने दम पे कर रहे हैं उसमें हमको ज्यादा सेटिस्फैक्शन, ज्यादा आराम मिलेगा. बट यहाँ पर साहेब जो है, व्हाट इज ही डूइंग, ही इज वर्किंग अंडर समवन एल्स. तो उसका जो भी केयरफ्री लुक था, जो भी इंजॉयमेंट था, जो भी बोल सकते हो बिल्कुल कोई चीज पे डिपेंडेंट नहीं होना, वो सारा चीज अब रुक गया था. इट हैड कम टू अ पॉज, एंड अब वो किसी और के अंडर काम करता था. साहेब इज नो लॉन्गर हिज ओन मास्टर, जस्ट लाइक आई सेड, साहेब अपने मर्जी का मालिक नहीं रहा, साहेब इज नो लॉन्गर हिज ओन मास्टर, जो भी उसको बोला जाता वो उसको उसी तरीके से कर रहा है. ऑलराइट, सो टिल हियर वी अंडरस्टूड दैट इन दिस चैप्टर वी गॉट टू नो अबाउट अ बॉय नेम्ड साहेब, जो एक रैक पिकर था और सीमापुरी नाम की जगह में रहता था. Now, because he was a rag picker, we found that he got to see a lot of things in the garbage. But unlike his parents, जिनके लिए garbage means of survival था, साहिब के लिए on the other hand, garbage gold के जैसा था. क्यों? क्योंकि in a different sense, उसके parents के लिए भी gold के जैसा था. But किस sense में? कि उसको needed सामान मिलता था. हम फर्स्ट लेक्चर में इस चैप्टर का बोले थे, गोल्ड यहां पर मेटाफोरिकली मीन कर रहा है नीडेड, इंपॉर्टेंट एंड प्रेशियस. तो उसके पेरेंट्स के लिए नीडेड सामान लाता था, जितना भी बाहर का चीज है. बट साहेब के लिए वो वंडर लाता था, वो एक्साइटमेंट लाता था. ऑलराइट, ओके, एंड देन वी गॉट टू नो दैट. बट साहेब के लिए वो बिल्कुल एक वंडरफुल चीज था, ऐसा था जो नीडेड नहीं था सिर्फ. For him, garbage was also gold. But किस तरह gold? Precious चीज, उसको मजेदार चीज मिलता था, उसको enjoyment वाला चीज मिलता था. Okay? So उसके लिए survival का means नहीं था garbage, उसके लिए enjoyment का means था garbage. Okay? I'll give the points on the screen so you'll be able to understand properly. And then after that, what did we see? That साहेब एक नेबरहुड क्लब के बाहर खड़ा था, जहां पर वो देखता है दो लोग टेनिस खेल रहे हैं, और उसको भी मन करता है, बट ही नोज कि वो उस वक्त जा नहीं सकता है, एंड जब कोई नहीं रहेगा देन गेट कीपर विल अलाउ हिम इन, एंड वो जाके झूला झूल सकता है. आफ्टर दैट वी सी
that he himself is wearing a shoe which is like a sports shoes. अब एक रैक पिकर स्पोर्ट्स शू पहन रहा है तो ऑब्वियसली वी नो कि वो किसी का मांगा हुआ या किसी का फेंका हुआ पहनेगा. नाउ सेम थिंग ऑथर इज सेइंग कि एक रिच ब्रैट का रिच बॉय का फेंका हुआ शू था जिसमें एक होल था इसलिए वो फेंक दिया था. बट एट द सेम टाइम साहिब के लिए जो जिंदगी में कभी जूता नहीं पहना है वो बेयरफुट रहा है उसके लिए एक होल के साथ भी जूता बहुत ज्यादा सफिशियंट था, बहुत ज्यादा मायने रख रहा था. ऑलराइट, नाउ देन वी गॉट टू another thing where we understood about new साहिब. अभी तक जितना भी साहिब था वो सब enjoyment में अपना part लेता था, वो खुश था, वो carefree था, उसको कोई चीज का tension नहीं था. But now the साहिब, the new साहिब, he is working in a tea stall. वो steel can carry करके इधर से उधर जाता है and steel can, यहाँ पर author बोल रही है कि ज्यादा भारी लगता है उस plastic bag से जिसमें कचरा होता था, not because weight के terms में, but स्टील कैन, जब प्लास्टिक का बैग था साहिब के पास तो वो अपने मर्जी का मालिक था, बट जब अभी स्टील कैन है वो अपने मर्जी का मालिक नहीं रहा, बिकॉज स्टील कैन किसी और को बिलोंग करता है और प्लास्टिक बैग सिर्फ और सिर्फ साहिब को बिलोंग करता था. ऑलराइट, सो टिल हियर यू हैव अंडरस्टूड. ओके, नाउ इन द नेक्स्ट क्लास, टुडे वी हैव फिनिश्ड द पार्ट वन ऑफ द चैप्टर लॉस्ट स्प्रिंग. नेक्स्ट क्लास विल बिगिन विद अनदर स्टोरी ऑफ द सेम चैप्टर, आई वॉन्ट टू ड्राइव अ कार. So I would suggest, please everyone, just go, just already you're at your own homes. So just stay home and read the chapter so that when I come to the class, you will be at least aware ki is chapter mein ho kya raha hai. Alright? Okay. So till then, please keep reading, please understand, and we'll meet again. Okay, thank you.